इतनी सारी गाड़ियाँ रोड पर क्यों लगी है? तो इतनी सारी गाड़ी रोड पर इसलिए लगी है कि रोड जेसीपी बनाने वाली है। तो जेसीपी प्यारी जेसीपी के माटी कोड़ना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं जेसीपी प्यारी जेसीपी के लिए आता हूँ माटी कोड़ने के लिए। और मेरे प्यारी जेसीपी यहाँ पे आ गई और अब मुझे ट्रैक्टर के लाना पड़ेगा। और ट्रैक्टर मेरे प्यारी आ रही है धीरे धीरे और मेरे प्यारी ट्रैक्टर आ गई। इसी ट्रैक्टर पर जेसीपी से मैं माटी ला दूंगा और प्यारी ट्रैक्टर लेकर रास्ता बनाएगी। और उसके बाद मुझे ट्रक का डाला पर भी माटी लादना पड़ेगा। और यह मेरी छोटी ट्रैक्टर है, यह छोटी है लेकिन बहुत काम करेगी। और यह प्यारी ट्रैक्टर और यह मेरा प्यारा ट्रक है जो सब वहाँ कार है तो कार के मेरा कोई ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले मैं अपने जेसीपी को से माटी कोनवाता हूँ और इस ट्रैक्टर पर ला दूँगा और ट्रैक्टर माटी ढोएगी। और तो मैं अपने प्यारी जेसीपी के घुमा दिया हूँ और मैं अपनी प्यारी जेसीपी से माटी कोन कर रहा हूँ और माटी कोन कर इस ट्रैक्टर पर ला दूँगी। ट्रैक्टर के बढ़िया से घुमा देता हूँ कैसे जेसीपी के माटी लादने में दिक्कत हो रहा है। और जेसीपी से मैं प्यारी से माटी उठा कर और लाद रहा हूँ। और जेसीपी एक बार में इतनी सारी ट्रैक्टर पर माटी लाद दे रहा है। मेरा प्यारे जेसीपी बहुत अच्छी है और बहुत काम कर रही है। मेरे प्यारी जेसीपी के बहुत ही अच्छी है। और ट्रैक्टर पर मेरे प्यारी जेसीपी पूरा माटी से फुल कर दिया और यह ट्रैक्टर जाएगी धीरे धीरे इसमें है। और यहाँ पे ट्रक लगा है, ट्रक लगा है यहाँ पे। ट्रक के बगल में हमारा प्यारी ट्रैक्टर जाएगी इसी में है। और यह प्यारी ट्रैक्टर मेरे धीरे धीरे ट्रक, ओहो ये तो ट्रक फंस जा रही है। प्यारे मेरे ट्रैक्टर के रोड का बगल से जाना पड़ेगा। यह ट्रैक्टर ट्रक में फंस जा रही है और धीरे धीरे मैं इस ट्रैक्टर के निकाल, ओहो ट्रक तो आगे चल गया और मेरे प्यारी ट्रैक्टर इसमें है धीरे धीरे जा रही है। और मेरे प्यारी ट्रैक्टर चली गई धीरे धीरे। और ओहो मेरा छोटा वाला ट्रैक्टर आ गया, इसी पर भी मेरे को माटी लादना पड़ेगा मेरे प्यारी जेसीपी से। और जेसीपी माटी लाद रहा है और मेरी प्यारी जेसीपी ट्रैक्टर पर अच्छी से एक ही बार में फुल कर दिया। कितनी अच्छी है मेरी प्यारी जेसीपी। यह ट्रैक्टर के भी इधर ले जा रहा है मेरा ट्रैक्टर माटी गिराने। और उधर से एक फिर मेरी छोट गाड़ी आ गई जो ट्रक, इसी पर भी मेरे प्यारी जेसीपी माटी लादेगा। और माटी अच्छी से जेसीपी मेरी लाद रही है। कितनी अच्छी मेरी जेसीपी है जो माटी उठाकर मेरी ट्रक पर लाद रही है। और मेरा ट्रैक्टर पूरा फुल हो रहा है। ओहो जेसीपी पूरा ओवर कर दिया माटी लाद कर। ओहो रहने दो जेसीपी, अब जा रहा हूँ। मेरी ट्रक छोटी की जा रही है। ओहो मेरी प्यारी ट्रैक्टर ठोकर मार दिया है कार में और कार को उल्टा दिया है। और कार को सीधा करने के लिए मुझे जेसीपी के बुलाना पड़ेगा। और ट्रैक्टर ने मुझे ठोकर मार दिया है और कार के उठाने के लिए जेसीपी के लाना पड़ेगा। मैं सबसे पहले जेसीपी को मैं यहाँ पे लाता हूँ। ओहो मेरी प्यारी जेसीपी बहुत अच्छी है, बहुत ही जल्द आ गई और यह कार को उठा रही है। और धीरे धीरे मेरे जेसीपी प्यारी इस कार को सीधा कर दी। वाह जेसीपी वाह, तुम कितनी अच्छी हो, तुम चले जाओ फिर से माटी कोड़ने। मेरी प्यारी जेसीपी चली गई और यह कार को मैं साइड कर देता हूँ। ट्रैक्टर इसमें ठोकर मार दिया था और ट्रैक्टर मेरी कितनी अच्छी है जो आराम से माटी लेकर जा रही है और ठोकर मार दी थी। और भी ट्रैक्टर मेरा छोटा वाला ट्रैक्टर भी अभी उधरे रुकी थी और वो भी बहुत अच्छी है, वो भी चली गई। और मेरा 460 ये भी कितनी अच्छी है, सब जाकर अब माटी गिराएगी। और मेरी प्यारी ट्रैक्टर इस खाल में माटी गिराकर इसमें रास्ता बनेगी। तो मेरे प्यारी ट्रैक्टर और माटी गिराने जाएगी और धीरे धीरे मेरे प्यारी ट्रैक्टर जा रही है माटी गिरा। ओहो मेरी प्यारी ट्रैक्टर जाकर उस खाल में उलट गई। ओहो और मुझे जेसीपी के फिर से बुलाना पड़ेगा और देखता हूँ कि अब मेरा छोटा वाला ट्रैक्टर ये माटी कैसे गिराती है। क्या यह भी पलट जाएगी उस खाल में? वो बहुत बड़ा गड्ढा है, इसलिए मेरा प्यारी ट्रैक्टर के मुझे पकड़ना रहेगा और धीरे धीरे मैं माटी गिराऊंगा।
ओहो, ये तो मेरा ट्रैक्टर पलट रहा है। ओहो, धीरे धीरे मैं माटी गिरा रहा हूँ और धीरे धीरे अभी तो पूरे माटी नहीं गिरी। ओहो, तो पूरी माटी गिरा ली और मेरे प्यारी छोटी की ट्रैक्टर के मैं बचा लिया हूँ। और 407 वाला मेरा यह ट्रक, क्या इस पर पूरा माटी सही से ये ढुल जाएगा? इसे मैं पकड़ ले रहा हूँ, न तो वो भी मेरा ट्रैक्टर जैसा, वो इसका भी वही लेखा हाल होगा। ओहो, वो भी जाकर गिर गई। मुझे तो अब जेसीपी को बुलाना पड़ेगा। ओ जेसीपी, जल्दी सीना आओ। जेसीपी मेरा आ रहा है धीरे धीरे और जेसीपी मेरे बहुत अच्छी है, बहुत हेल्प कर रहा है। जेसीपी बहुत अच्छी और जेसीपी मेरा इस पुल पर से ढूलेगी जहाँ ट्रैक्टर मेरा पलटा है। जेसीपी बहुत अच्छी है और जेसीपी मेरा नहीं पलटी और वो गाड़ी सबके कैसे उठाएगी मेरा जेसीपी? तो जेसीपी, ओहो जेसीपी, ओहो मेरा जेसीबी भी पलट जा रही है। यह बहुत ही खतरनाक गड्ढा है। मेरा जेसीबी के मैं उठा लिया हूँ और जेसीबी ये गाड़ी के सीधा करेगी। सबसे पहले मुझे ट्रैक्टर के सीधा करना पड़ेगा। तो मेरा प्यारा जेसीबी इस ट्रैक्टर के सबसे पहले उठाता है। तो सबसे पहले, ओहो जेसीबी कितनी अच्छी है, ट्रैक्टर के उठा दी और इस गाड़ी के भी जेसीबी को उठाना पड़ेगा। तो मैं जेसीबी के बैक लाता हूँ और बैक लेकर इसको भी उठाता हूँ। ओहो जेसीबी, ये दोनों गाड़ी उठ गई और इस गड्ढे से इस दोनों गाड़ी के मुझे बाहर निकालना पड़ेगा। बाहर निकल गई। ओहो कितनी अच्छी है। सबसे पहले मैं ट्रैक्टर के निकालता हूँ, कैसे ट्रैक्टर फंस जाएगी इस गड्ढा में तो जेसीबी रहेगा तो फिर से निकाल सकेगा। ट्रैक्टर भी मेरा निकल गए और जेसीबी के तो मेरा बात ही हटाइए। जेसीबी तो मेरे बहुत अच्छी है, वो तो अपना से भी निकल जाएगी जेसीबी।